पीएम सूर्यघर योजना रे आपण माने देखुचंती टाटा पावर तरफ आमर इंस्टॉलेशन है जहाँकि गंजाम जिलार रंगीलुंडा ब्लॉक अंतर्गत रंधा ग्राम रे इंस्टॉलेशन रे पूरा सोलार दुईटा पैनल 500 वाट आउ डीसीडीबी बॉक्स एसडीबी बॉक्स आउ जनरेशन मीटर डाइस जगह आपण मैंने देखुं 40 किलोर गोटे गोटे सीमेंटर ब्लॉक अच्छी माइक्रोटेक माइक्रो इन्वर्टर इंस्टॉलेशन हो टाटा तरफ डीसीडी बॉक्स भी भिड़ा भिड़ी कर देखो आपण मैंने भी 5622 टंका 1 किलोवाट सोलार इंस्टॉलेशन करें दिन को 4 यूनिट बिजुली बिल 120 यूनिट पाखापाखि आपणकर देखुं इंस्टॉलेशन है पैनल भी बहुत भल अच्छी टाटार पैनल और ये हूँ लाइटिंग एडजस्टर जो देखुं आपण मैंने भल काम डीसीडी बॉक्स और माइक्रो इन्वर्टर